हेलो दोस्तों, माय डियर फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। दोस्तों मैं इरफान मलिक। दोस्तों ये जुपिटर 110 साइलेंट स्टार्ट वाला है मेरे पास में, और मैं आपको इसकी आवाज़ एक सुनाता हूँ। इस आवाज़ की वीडियो मैंने अभी पहले भी बनाई थी, 10 दिन पहले। 125 सीसी स्कूटर था वो, ये जेडक्स है मेरे पास में, साइलेंट स्टार्ट है, स्मार्ट कनेक्टेड है। इसकी आवाज़ सुनिएगा, एक सिफ्टी सी की आवाज़ इसके अंदर आ रही है। और जो आवाज़ आ रही है, कस्टमर की कंप्लेन है कि इस आवाज़ को ख़त्म करना है। तो इसी आवाज़ के लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ कि ये किस चीज़ की आवाज़ है। दोस्तों जो पहले स्कूटर की वीडियो बनाई थी मैंने 125 वाले की, सेम आवाज़ थी, लेकिन उसके अंदर क्लच की आवाज़ थी और इसके अंदर ये क्लच की आवाज़ नहीं है। मेरा मेन पर्पज़ वीडियो बनाने का यही है कि ये आवाज़ यहाँ से आ रही है, जो इंजन में से गैस निकलती है। इसका जो पाइप है वो निकला हुआ है यहाँ से, और उस वजह से ये सिफ्टी सी की आवाज़ कर रहा है। ये पाइप इसमें लगने के बाद ये हमारे एयर फिल्टर में जाता है, जो आपको लगा हुआ, क्लिप भी लगा हुआ नज़र आ रहा होगा। वहाँ पर ये पहुँचता है, ये हमारे इंजन की गैस निकाल कर एयर फिल्टर में पहुँचाता है, ये वाला जो पाइप है। तो ये इंजन की साइड से पाइप निकला हुआ है, और अभी मैं इसको लगा देता हूँ। उसके बाद आप इसकी आवाज़ को सुनना दोस्तों, कि फिर किस तरह की आवाज़ करता है। अब मैं इसको लगा चुका हूँ पाइप को। अब आप देख सकते हो कि इसकी आवाज़ बिल्कुल बंद हो चुकी है। ये वाला पाइप मैं इंजन की साइड में लगा चुका हूँ, तो अब आवाज़ आनी बंद हो गई है। तो हमेशा ध्यान रखिए, अगर इस तरह की आवाज़ आ रही है तो या तो क्लच की आवाज़ होगी, या साइलेंसर से इस तरह की आवाज़ आती है, या इंजन की गैस के पाइप की आवाज़।